होचे ये कोण पडरोय की ते साठी ढाला काजे तोड़ा एरिया पीरिया काजे तोड़ा एरिया पायरा तोड़ा एरिया आदमी तोड़ा एरिया कुणी सरकार छे कुणी विकास है रे सिर्फ कंपनी सिर्फ मोटला माणसे सिर्फ मोटा मोटा शहर माणसे तो फिर अपने पास वोट मांगने नहीं आना चाहिए तो ये पूरी चीज बारे में आपनो या जवाब मांगने आया तो एक भी दिखाई पड़ रही आपनो जब आवे ये तो डोसित है आज ओली डोस गया पर आपको छोड़ने वाला छे कि सब कि आपनो लिंक छोड़ तो अतरा मारो कौन छे बिरसा मुंडा जिंदाबाद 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 खाजा नायक जिंदाबाद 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 भीमा नायक जिंदाबाद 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 डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जिंदाबाद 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 महात्मा गांधी जिंदाबाद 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 सावित्रीबाई फुले जिंदाबाद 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 ये सब माणसे कोणी छे ये सब माणसे कोणी छे ये अपना माणसे छे इंद्र दिखाएला रास्ता पर आपनो चलनो छे आपनो दौड़नो छे नामू जीतसु लुटेरों की जागीर नहीं बड़वानी जिला हमारा है लुटेरों की जागीर नहीं बड़वानी जिला हमारा है लुटेरों की जागीर नहीं बड़वानी जिला हमरो छे लुटेरों की जागीर नहीं मध्य प्रदेश हमारा है लुटेरों की जागीर नहीं मध्य प्रदेश हमारा है लुटेरों की जागीर नहीं भारत देश हमारा है लुटेरों की जागीर नहीं भारत देश हमरो छे सब साथ तो भलाई समाज में पोटा कहानी बोल रहे ये हमारा सब समाज में भेदभाव करना बंद करो आदिवासियों में भेदभाव नहीं चलेगा अपने राशन से कि पेंशन से कि दाड़की से कि छात्रवृत्ति से हर चीजों में डीबीटी कराओ केवाईसी कराओ पीले दौड़ी रहा मारो केवाईसी करानो छे मारो केवाईसी करा डाले दौड़ी रहा मारो केवाईसी करानो छे मारो केवाईसी करानो छे तो ये केवाईसी ने डीबीटी बहाना ये तो बहाना छे ये बहाना करता मानसिक थकाड़ने और तो मानसिक थकीन जैसे ने ले मैं नहीं ले तू करी घोषातों से एने इंद्र जैसे ने योजना बंद करा दो केवाईसी ने डीबीटी नाव से हर योजना से आदिवासी को वंचित रखना नहीं चलेगा केवाईसी ने डीबीटी धोखा छे ये अपना मानसिक थकाड़ने ने धोखा छे पण अपना पूरा हक ली छोड़शु की साथी डीबीटी ने केवाईसी तुम जाने पण आमु काजे सुधा पैसा होनो आमु जो छे